very exciting. I think it's nice to recognize fashion and style, especially I think in the film world. I think when it comes to fashion and film, I think fashion is a very important part of film. So it's nice to recognize that. And of course, red carpet ke liye, I think the kind of effort that we put in, it's nice to be recognized for that. And especially I think for women, I think we love dressing up. We love getting ready. And when you get acknowledged for that, it's always a nice feeling. Thank you. It's just fun. It's a Lebanese designer, and I just wanted to wear something that was bright and fun and colorful, and that's it. I think to watch the movie and Gully Boy, and my parents are going to be in town, so I think spend the day with my parents. Right now I can't say anything. I can just say that we've already started prep. In fact, since yesterday we've started prep, and we start filming next month. That's all I can tell you for now. I think जो भी rules हैं वो जो मैं खुद follow करती थी अपने लिए मैं चाहती हूँ कि वो भी follow करें not out of this thing but I think more out of discipline because I think the more successful you get and the more busy you get you tend to forget taking care of yourself and so I think for me it's important to get enough sleep to eat well so it's for all the right reasons thank you. Philip Tracy's it's a veil. It's not, it's very easy. How are you excited for Filmfare Glamour and Stand Awards?
एक्साइटेड होते हैं. मुझे बहुत ही अच्छा लगता है जब स्टाइल और फैशन को कोई अवार्ड्स मिले. मैं बहुत बहुत ही खुश हूँ. बहुत ही इज्जत मिली है, लोगों को बहुत पसंद आई है और इट्स अ फेदर इन माय कैप. मैं एक्चुअली जोया फैक्टर के लिए शूटिंग कर रही हूँ. फर्स्ट वैलेंटाइंस डे आफ्टर मैरिज एंड आई एम नॉट विथ माय हस्बैंड अनफॉर्चुनेटली. नो द सोया फैक्टर. Hi, what's up? Yeah, well, it's all about being stylish tonight and being fashionable. So this is what Anisha Jain, who styles me, has put on me, and yeah, I'm feeling cool. I'm having fun. It's fun being at these places because you meet all your friends, you meet people that you've worked with. And you know, Filmfare is very prestigious. It's always a pleasure to be here. It's always a pleasure to participate, and yeah, it's fun. We're usually very spontaneous, me and Meera. हम लोगों को last minute जो भी करने का मन करता है हम वही करते हैं. I mean, there's obviously kids, and we have to make sure that they are priority. So I don't know. There are no plans. We'll see what we want to do. I'm having a great time. I think Kabir Singh is a very special film. Arjun Reddy was an amazing film, and it's you know, it's very stressful making a remake of a film that has been loved so much. बहुत ही iconic film है. बहुत मजा आ रहा है. बहुत challenging role है, and I'm really excited to share it with people. We're done with 70% of the film. It's out on the 21st of June, so we're all super excited. Thank you. हेलो हेलो हेलो. ठीक, आप कैसे हो? एक्साइटिंग है क्योंकि यू नो आई थिंक एवरीवन मेक्स द एफर्ट टू ड्रेस अप फॉर टुनाइट. इट इज स्पेशल. फिल्म फेयर वैसे भी स्पेशल है और आज की रात तो सब ज़्यादा ही सच धज के आते हैं. आई थिंक द स्टाइल कोशंट इज़ वेरी वेरी हाई, सो इट्स नाइस. द डिज़ाइनर स्वा और डिफरेंट है, मतलब मेरे स्टाइल के इर्द गिर्द है. आई लाइक मिनिमलिस्टिक स्टाफ, आई लाइक ब्लैक अलॉट और आई जस्ट थिंक इट्स क्लासिक. नहीं, आई होप सिद्धार्थ कुछ कर रहे हों मेरे लिए. नहीं, NTR 22nd February को रिलीज हो रही है Part 2, एंड आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट. पहले पार्ट के लिए मुझे काफ़ी प्रेज मिला है. आई होप द सेकेंड पार्ट इज एंजॉयड बाई एवरी वन. या थैंक यू. Yeah.
अंदर धड़ाधड़ अवार्ड्स पे अवार्ड्स बच रहे हैं, काफ़ी फास्ट हो रही है प्रोसीडिंग्स एंड फैशनेबल पीपल आर बीइंग अवार्डेड. ऐसे मौक़ों पे मैं ज़्यादा नर्वस होती हूँ क्योंकि फैशन पे हमेशा इतनी स्क्रूटनी रहती है, क्या पहना है, मेकअप कैसा है, नाखून कैसे हैं वगैरह वगैरह. थैंक यू. ब्लैक इज़ स्टेपल, आई थिंक फैशनेबल होता है ब्लैक. आई एम वेयरिंग ज़ारा अमरीका एंड एम्बेलिशमेंट है, थोड़ा सा नेट है, ग्लैमरस. अब मुझे जाने दो. क्यों फिल्म फेयर के साथ बहुत पुराना रिश्ता है. राइट फ्रॉम माय फर्स्ट अवार्ड आई थिंक फिल्म फेयर से मिला है मुझे बेस्ट डेब्यूटांट का. तो डेफिनेटली एक्साइटेड होती हूँ, हर बार आने की कोशिश करती हूँ, कभी कभार मिस हो जाता है, लेकिन आज तो बहुत ही अमेजिंग किस्सा हुआ. ऑलमोस्ट हिडन, ऑलमोस्ट मिस्ड एंड आई हैव लैंडेड अप बिकॉज जनरली आई रीच वेरी अर्ली. सो वी हैड अ लिटिल बिट ऑफ अ वार्डरोब मैलफंक्शन एंड देन हैड टू चेंज समथिंग लास्ट मिनट एंड आई हैड टू कम. या थैंक यू. वेल इट्स रॉकी एस आउटफिट, माई बेस्ट फ्रेंड मेरा भाई है एंड रेड इज़ माई फेवरेट कलर. आई लव गोल्ड, गोल्ड इज़ ग्लैम एंड आई थॉट इट्स अ गुड ओकेजन टू वेयर अ वेरी ग्लैमरस कॉम्बिनेशन ऑफ रेड एंड गोल्ड. जी प्यार का वो सीजन. देखिए बहुत स्पेसिफिक प्लानिंग होती है. एक तो हस्बैंड को मिस कर रही हूँ आज, बीमार हो गए तो आ नहीं सके. नो हाँ, तो हम लोग तो हमारा तो एवरी डे चलता है वैलेंटाइंस डे. प्लानिंग तो है, वो आपको अभी नहीं बता सकती क्योंकि वो सरप्राइज़ है करण के लिए. तो हाँ छोटी छोटी प्लानिंग तो होती रहती है. नहीं एक्चुअली लास्ट 4 months have been very tough on my family. My father was not well. So definitely मेरे लिए फैमिली प्रायोरिटी है, तो इसलिए मैं और करण कहीं गए नहीं, हम लोग पापा के साथ ही थे हमेशा. एंड थैंकफुली नाउ माई फादर इज़ रियली वेल. यस एब्सोल्युटली. यस यस. वेल अभी आदत की शूटिंग कम्प्लीट नहीं हुई है, हम लोग मार्च में वी आर स्टार्टिंग अगैन एंड दैट समथिंग दैट आई नीड टू फिनिश फर्स्ट. और 4 months आई हैव एक्चुअली डन नथिंग बट लुक्ड आफ्टर माई डैड. तो मैं अभी वही फोकस कर रही हूँ, बैक कमिंग आउट एंड फोकसिंग ऑन वर्क नाउ. या यस. नो प्रॉब्लम. हम हमेशा बहुत एक्साइटेड हैं क्योंकि यू गेट टू ड्रेस अप, यू गेट टू लुक गुड, सो दैट्स ऑलवेज एक्साइटिंग एंड ऑब्वियसली यू सी इनटू द कैमरा. ओके सॉरी, लेट्स गो अगेन. मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि आई ऑलवेज गेट टू ड्रेस अप व्हेन आई कम फॉर दिस काइंड ऑफ इवेंट्स एंड दैट्स समथिंग आई लव. एंड ऑल्सो आई एम गोना गेट टू सी हु ऑल इज विनिंग अवार्ड्स टुनाइट, सो दैट्स एक्साइटिंग. मैं अपने कैरेक्टर के बारे में ज़्यादा नहीं बता सकती क्योंकि दैट्स स्टिल गेटिंग डेवलप बिकॉज यू नो इन Z5 इट्स नॉट लाइक ऑन
Netflix where you can binge watch. So we have episodes coming out each week. So if I tell you about my character now, it's just spoiler alert. I have no planning. I don't think I'm gonna celebrate Valentine's Day. Gee, I'm single. Yeah. Unfortunately. I just wish everyone who is watching that if they are in a relationship or if they love someone, that they get to spend Valentine's Day together with the person they love and just spend time, man. That's all that is. Thank you, thank you, thank you very much. Well, it was a lovely, pleasant surprise. It's the trailblazer of the year. So I think it feels wonderful. Jab pehle to we used to look forward to film fair ki hame best actress ka award milne ka mauka milta tha. Now I've got a style and glamour award from film fair. So just would like to thank them so much for appreciating my style. Thank you. Glamour, of course. Beautiful, beautiful stars. Beautiful girls. Mere attire. This is a gown by Sara Al Abdullah. And yeah, black is my favorite color, so I chose it. Nothing. I'll just sleep. Yeah, that's it. Valentine's Day. Kya celebrate karoge? Every day is a Valentine's Day, no? Sorry? Ye main aapko jaldi bataun. International designer ka creation pehna hai and it's from La Bourgeoisie. So yeah, I'm very happy to wear his collection kyunki wo mere favorite designer hai Kuwait se. Nahi, actually maine maanti hu ki sirf Valentine's Day pe love celebrate karna chahiye. Love to roz celebrate karna chahiye. To kuch khas to planning nahi hai, but I believe love should be celebrated every day. Pardon me? Is it? Oh my god! No wonder people have been asking me for hugs. I didn't know. Thank you for telling me.
मैं साउथ की फिल्में कर रही हूँ, लाइक अंजना 3 जो एक बहुत बड़ी फ्रेंचाइज फिल्म है, एंड ऑल्सो वाईकॉम 18 फिल्म विद इमरान हाशमी एंड ऋषि कपूर कर रही हूँ, द बॉडी. मेरी हिंदी डेब्यू है जो कि, सो आई एम वेरी एक्साइटेड अबाउट इट. थैंक यू सो मच, बाय. थैंक यू. कैसे हो? देखो, ग्लैमर और स्टाइल मेरी लाइफ में बॉलीवुड की वजह से है. तो जब फिल्म फेयर, जो कि बॉलीवुड का क्वीन फेस्टिवल है, जब वहाँ पे ग्लैमर और स्टाइल होता है तो मैं फुल तैयार होके आती हूँ. सिर्फ 2.5 days लगते हैं तैयार होने में. उसके बाद हम आते हैं, फ़ोटो वोटो खिंचवाते हैं और अंदर जाके इट्स अ रियली फन फंक्शन. सो आई थिंक सब एक्साइटेड रहते हैं. मेरी तरफ से तो वैलेंटाइंस डे के लिए बहुत प्लानिंग होती है, लेकिन कोई मिलता ही नहीं है यार. I'm single. Find me. अभी कमिंग ईयर में काफ़ी कुछ आने वाला है, मैं आपको बहुत ही जल्द बताऊंगी. A lot of glitz and glamour, a lot of up in the style quotient, and I think it's always fun to be a part of Style Watch because everybody puts their best foot forward. So I'm looking forward to a nice evening. I have a Tamil release on 14th, so I'm just hoping that my Valentine's is filled with love from audience. Sorry? Today's hard day, मुझे पता भी नहीं है, बताओ. But I believe that every day is a day that you celebrate love. You don't really need one day to celebrate love. So I'm a believer of that. Thank you. एक्साइटेड हूँ मैं आज, ये बहुत ही खूबसूरत ड्रेस पहन के आई हूँ, तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और सब लोगों को मिलने के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ. क्या बताओ ड्रेस के बारे में, यही कह सकती हूँ कि आपको ये ड्रेस बहुत स्टाइलिश लगी, तो मैं बहुत खुश हूँ. और एक्चुअली मैं खाना दबा के आई हूँ, इसलिए थोड़ी कॉन्शियस हूँ, लेकिन उसके अलावा मैं बहुत खुश हूँ ये ड्रेस पहन के. ये शाइनी है, जो कि मेरी फेवरेट चीज़ है कपड़ों में, तो हाँ मैं बहुत कॉन्फिडेंट फील कर रही हूँ उस ड्रेस में. मैं क्यों करूँ प्लान, बाकी लोगों को करना चाहिए प्लान मेरे लिए वैलेंटाइंस डे के लिए. जिसको भी करना है कर सकता है, आप भी कर सकते हैं प्लान, आप सब दर्शकों भी कर सकते हैं प्लान मेरे लिए, मुझे स्पेशल फील कराइए. थैंक यू. रियली इस एक्टर को हग करने की इच्छा, किसको हग करूं मैं? कायोजी ईरानी, वो बहुत ही क्यूट है, तो मुझे उनको हग करने का मन कर रहा है. देखिए मैं आपसे झूठ नहीं बोलना चाहती, तो मैं कुछ नहीं बोलूंगी. ठीक है, ठीक है, सॉरी. मैं बात तो सुन, इट्स ग्लैमर, इट्स स्टाइल,
आप एक लड़की से पूछ रहे हैं. ऑफ कोर्स वेरी वेरी एक्साइटेड. इट्स ऑलवेज अ थ्रिलिंग नाइट एंड इट्स ऑलवेज अ ब्यूटीफुल एंड ग्लैमरस नाइट. सो दिस इज अ ब्यूटीफुल गारमेंट जो कि स्वप्निल शिंदे ने बनाया है खासकर मेरे लिए. सॉरी, स्वप्निल शिंदे ने बनाया है मेरे लिए खासकर. एंड I've been styled by Lipakshi, who's fantastic, and I love Swapnil's work. If I tell you, how will I get my privacy? Thank you. Sonia? कैसे हैं आप? बुला लें यानी, वो तो बोल चुकी है ना मेरे ख्याल से. हमें बुलाया गया है अंदर, इसलिए शो शुरू होने वाला है. जी, मेरे ख्याल से स्टाइल एक ऐसी चीज़ है जिससे आप कॉन्स्टेंटली इंस्परेशन लेते रहते हैं. स्टाइल की सीख कभी रुकती नहीं है, तालीम कभी रुकती नहीं है. सो इट्स आई मीन इट्स ऑलवेज कूल टू टेक इंस्परेशन फ्रॉम पीपल. सो आई मीन इट्स नाइस टू हैव अ नाइट. अच्छा सॉरी, आपकी तरफ देखना है. ओके, वी लुक एट द कैमरा. कौन से कैमरा की तरफ? आई थिंक इट्स ग्रेट दैट वी आर कमिंग टुगेदर एंड सेलिब्रेटिंग स्टाइल एंड पर्सनल स्टाइल. सो या आई मीन आई एम एक्साइटेड. वो तो वैलेंटाइन को पता होगा, आपको कैसे बता दूँ? क्यों, आप चाहते हैं? यू वॉन्ट द डोप ऑन वैलेंटाइन? जिस दिन आप मेरे वैलेंटाइन बनेंगे उस दिन आपको पता चलेगा मैं कैसे वैलेंटाइंस डे निभाता हूँ. जी जल्द होगा. सॉरी, एक्शन रोमांटिक पूछ रहे हैं. ये सारी डिटेल्स आपको उसके साथ में ही मिल जाएंगी. मैं एक वजह से रुका हुआ हूँ. कायदे से अच्छे से करेंगे अनाउंसमेंट जब करेंगे, लेकिन जल्द आई कैन टेल यू दैट फॉर श्योर कि जल्द मैं करूँगा. यार, ब्यूटीफुल और नॉट ब्यूटीफुल, आई डोंट नो. आई हैव ऑलवेज बीन सेव्ड बाय पीपल हु हैव बीन काइंड एनफ टू स्टाइल मी. आज अमनदीप कौर करके, देयर इज अ लवली स्टाइलिस्ट हु इज हेल्प मी आउट. बहुत ही लास्ट मिनट में उन्होंने मेरी मदद की विद दिस सूट, बिकॉज आई डोंट रियली ओन अ लॉट ऑफ फॉर्मल वेयर. So yeah, I won't be able to tell you what brand it is and stuff. I'm not very convinced. हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं. मेरी तरफ से सारे दर्शकों को a very happy Valentine's Day and have a beautiful sweet day and celebrate it with your loved ones. देखा है कहाँ? नहीं नहीं,
I'm not into politics in any way, but yes. Puchhi. Thank you and good night. Ji. Valentine's Day wish. Happy Valentine's Day yeah, to all the guys who are celebrating and to all the single ones like me as well. Quite excited. मैं बहुत excited क्योंकि एक तो जो मैंने कपड़े पहने और जो लोगों ने कपड़े पहने काफ़ी फैशनेबल लग रहा है बिल्कुल डिफरेंट और फिल्म फेयर का जो अवार्ड सेरेमनीज होती है वो हमेशा संगीन होती है इनफैक्ट बहुत सारे खूबसूरत चेहरे बहुत सारे लोग और बहुत सारे ऐसे दोस्त मिलते हैं यहाँ पर जहाँ पर अच्छी अच्छी बातें होती है एंड गुड टाइम गुड शो सो एक्साइटेड मैं शूट कर रहा हूँ यार तो मेरा वैलेंटाइन मेरी असली वैलेंटाइन जो कि कैमरा है उनके साथ ही होगा सो या थैंक यू सो मच चेहरे पे बहुत दिख रहा है ना इतने ही एक्साइटेड हूँ मैं थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग मी ब्यूटिफुल आई डीपली अप्रिशिएट इट आई डू थिंक आई एम ब्यूटिफुल टुडे Kochi, I invited 30,000 people. It's romantic, right? Why not? Kochi people. I'm performing there, but
I think the best thing about Valentine's Day is just being together with somebody you love. So it's great. I have two Hindi films this year, two South films this year, and a TV show. So it's a very, it's going to be a very busy year. I'm very excited. And shooting is done? I'm right in the middle of shooting my first South film called Rangila. And I came home just for this. Thank you. It's a beautiful gown. And the designer's name is, oh my gosh. Hold on, I gotta look it up. Yeah, Corsivo. I'm going to look it up because I totally forgot. I'm gonna tell you. I'm gonna tell you right now. I'm so bad. It's Kutya and Mari. This is from Mary from Corsivo. Beautiful, right? Yeah, I'm like, see you later. Always do this award really well, so looking forward to all the fashion. Thank you. It's by Shreya, so I'm just loving the happy vibe that it has, the pretty frills, love it. I think I'm shooting on Valentine's Day, and I love shooting on Valentine's Day. Nothing, no, nothing, nothing is happening. So Houseful ki shooting khatam ho gayi hai, and very soon announcements to come on for more Hindi films. Thank you.